मटन कौसा। तू काय माझं बोला ना कारीगर वर बोला माझं बोला माझं वीडियो कोई कारीगर बना सकता है इतना मटन कौसा एकदम। हम तो खा लिए, देखिए प्लेट एकदम चाट लिए, खा करके कुछ नहीं छोड़े हैं। ये बचा कुछ और भी एडजस्ट कर लेना है। एक नंबर चूड़ा के साथ चलेगा, चूड़ा सलाद।